हेलो दोस्तों, आज मैं आपको सिप्रोफ्लोक्सासिन साल्ट के बारे में बता रहा हूँ। ये सिप्रोफ्लोक्सासिन एक एलोपैथिक मेडिसिन का साल्ट है। ये देखिए, ये ऊपर है जो सिप्रोफ्लोक्सासिन, ये नीचे सेफ्लॉक्स 500 mg। सेफ्लॉक्स जो है कंपनी का नाम है, लेकिन जो इसमें साल्ट है वो है सिप्रोफ्लोक्सासिन हाइड्रोक्लोराइड 500 mg। दोस्तों, ये एक एंटीबायोटिक है। इसको आप खांसी जुकाम में यूज़ कर सकते हैं, बुखार में यूज़ कर सकते हैं। इसको टीबी के जो पेशेंट होते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इसको जो कट या जल जाते हैं जख्म, उसमें भी अच्छा प्रयोग कर सकते हैं आप। दोस्तों, इसको एक गोली सुबह और एक गोली शाम को यूज़ करनी चाहिए। 5 या 7 दिन ही खाएं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। थैंक यू सो मच। दोस्तों, इसको लाइक और शेयर कीजिए।